आज दोपहर में बहुत तेज़ बारिश हो रही थी। तब मेरा नज़र इस पे पड़ा, कालू पे। ये एक गाड़ी के पास बैठा हुआ था और भींग रहा था और खूब काँप रहा था। तो मैंने इसे जल्दी से बुलाया तो ये दौड़ता हुआ आया। जब दौड़ता हुआ आया तो मैंने इसे सूखा कपड़ा से पूरी अच्छी तरह से साफ़ किया। फिर ये अपने आप को बहुत ही फ्रेश महसूस किया।